सो क्यों ना गाइस, आप भी चाहते हो ऐसे ऐसे साउंड इफेक्ट्स, तो आज की वीडियो में बने रहना है और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बताता हूँ कैसे। तो क्या करना है, आपको आना है गूगल पे। गूगल पे आने के बाद myinstant.com बहुत आपकी वेबसाइट ओपन हो जाएगी और आप देख सकते हैं, आपको साइड इफेक्ट देखने को मिल जाएंगे। ओके, और हाँ, यहाँ से आप डाउनलोड कर लेना है, यहाँ क्लिक करना है एंड यहाँ पर डाउनलोड हो जाएगी। डाउनलोड की MP3 पे जाकर डाउनलोड कर लेना। एंड और इस वेबसाइट की एक और खासियत है, जो भी सारे ट्रेंडिंग में होंगे वो होम पेज पर खुद ही अप्लाई शो करते हैं। ओके, सो इसलिए बने रहे मेरी शॉर्ट्स पर और